दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे रेलवे ग्रुप डी में पूछे गए कुछ क्वेश्चनों के बारे में। मानव शरीर में दूषित जल से कौन सा रोग होता है? टाइफाइड। यदि जिप्सम को गर्म किया जाता है तो क्या प्राप्त होता है? प्लास्टर ऑफ पेरिस। 2022 के आंकड़ों के अनुसार सबसे ज्यादा बेरोजगारी वाला राज्य कौन सा है? हरियाणा 28%। यकृत का कार्य क्या होता है? भोजन को पचाना। और पित्त का निर्माण भी यकृत में होता है। ओम का नियम का सूत्र V बराबर IR। विद्युत बल्ब का फिलामेंट बना होता है नाइक्रोम का। ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए हमारे वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें।